मुझे गूगल ड्राइव से भेज देना। सो गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस ऑन द टॉपिक ऑन कोस्टल डाइवर्सिफाइड मैरिकल्चर। ठीक है, डाइवर्सिफाइड कोस्टल मैरिकल्चर। सो द लेक्चर विल बी टेकन बाय डॉक्टर राजन। ही इज अ यंग साइंटिस्ट एंड प्रोबेबली ही विल बी ही इज मोर एसोसिएटेड विद द कोस्टल एक्वाकल्चर, कोस्टल एक्वाकल्चर एज वेल एज इन मैरिकल्चर। So I hope that he will probably explain you the different mariculture system and what are the diversification within each system. So I think that he should carry on the topic. So just listen carefully. So I request all of you, please mute your microphones if you have on that. Okay. Sir, thank you, Rajan. Can I know their means present semester or year? Yes. Please, Prajwal or anyone else, if you are online, kindly you can interact with sir. He is now all this batch is from 2018 to 2022. So now they are in second year. So based on so that, I will request, the level of discussion will be based on their expected knowledge. This is just that's so I hope that this lecture is going to be very interesting. So Prajwal, yes sir. Yes, please, you can communicate with him. As a CR, I would like to request you that you can welcome Rajan sir. So good morning, Rajan sir. On behalf morning, of morning. Class, I welcome you. I will not bore you too much with the facts and figures. Facts and figures you can refer later, but I will try to bring why coastal aquaculture is important and why diversification is important. Once I will start my slide, normally in regular lectures, mostly I prefer an interactive type of classes, but I don't know to what extent interaction is possible in virtual mode, but still if you interact more, it will be a better learning thing for you. I think we'll start with the presentation. Start sharing the screen. I hope my slide is visible. Yes, sir. You are able to see the slides, right? The topic option for today's class is diversified coastal mariculture. Can anybody tell me why this coastal mariculture is important in Indian context? See, first of all, I want to say that fish actually is gaining a lot of momentum among consumers. One of the reasons would be probably among the meat products, the quality of fish protein or in terms of its health benefits are much more than conventional meat resources, land-based meat resources. That's why fish in general is being looked as an important commodity, as a quality commodity. You can say a luxury good. Fish, you can go, if you go some 50 years back, fish was considered relatively a what is called cheaper source of protein, or it's a food for poor, not only in India but across the globe, compared to your pork, beef and all these things. These are considered relatively of lower grade, but over the years the mentality has changed because of the development of medical science and importance of fish in human diet from the nutritional point of view. That has raised to a very elevated fish consumptions. And normally fish used to come from natural resources like rivers, ponds, and to an extent from marine water, mostly from marine waters, from the capture sector. But as you know, despite the fact that natural resources are renewable, their ability to recoup and reestablish themselves in terms of time that they need is relatively longer. And that's why the supply from the wild has dwindled, in fact has declined. A lot of pressure has came on culture sector. The why mariculture sector is important from Indian context, because we all know India has a very long coastline, something more than 8,000 kilometers. That offers a lot of opportunity.
Yes, you might have heard about the lot of cage culture and innovation of fish production from reservoir. This is because a lot of water spread area was there in the reservoir. Initially, reservoir was thought to be relatively low productive water system because of continuous inflow and outflow of water. But then technology has came, and even now, though India doesn't support artificial fertilization of natural water bodies, but still it has came into practice, especially in Northeast, and production has gone up. Similarly, from natural water bodies, coastal mariculture or use of coastal waters has been thought of as a, you can say, massive potential thing from where seafood can be extracted. Now, one thing I missed earlier, I just want to say why seafood is more important than your freshwater fishes, because of, you all must be knowing about the DHA and EPA. The content of DHA and EPA in marine fish would be higher. This is probably because of marine planktons. A lot of seed and planktons. One request, Rajan, I would like to request you that if you go with the bilingual. Okay. Because many students are they are unable to understand the flow of language. I can go in Hindi, sir, and I think most of the people are familiar with Hindi. Okay. So yes, most of the scientific words still will come in English, but then I will go in Hindi. That will be better. So, जो main चीज है हमारा marine fish का importance इतना ज़्यादा क्यों है freshwater fish से, तो सबको पता ही होगा EPA DHA content. और जिसके वजह से जो कार्डियक हेल्थ, जो हमारे हार्ट के हेल्थ के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, वो वजह है मैरीन फाइटोप्लैंक्टन. जो मैरीन फाइटोप्लैंक्टन जो खाते हैं, उनके अंदर जो हाई अमाउंट ऑफ ईपीए डीएचए पॉलीअनसैचुरेटेड फूफा जो बोलते हैं, वो हाई कंटेंट है. ये इसको एक अलग लेवल पे लेके गया इसके डिमांड को, सी फूड के डिमांड को. और इसके वजह से कोस्टल मैरिकल्चर, स्पेशली अगर आप एक्सपोर्ट को देखेंगे इंडिया में, दो फ्रेश वाटर जो है काफी इलिवेट हो रहा है प्रोडक्शन, बट उनका कॉन्ट्रीब्यूशन जो इंटरनेशनल फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग में है वो लिमिटेड है, ना के बराबर है. जो भी हमारा ज्यादा एक्सपोर्ट से अर्निंग हो रहा है कंट्री को, वो आइदर जो हमारा कुछ श्रिम्प से हो रहा है, जो हमारा वनामी है, जो मोनोडॉन है, और अदरवाइज वाइल्ड कॉट फ्रोजन फिश है, स्क्विड्स है, कटल फिश है, जो भी है. सो बहुत ह्यूज पोटेंशियल है फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग का, इसलिए गवर्नमेंट का भी बहुत इम्फेसिस है कोस्टल मैरिकल्चर के ऊपर. सो दैट्स व्हाई ये जरूरी है. इसमें डाइवर्सिफिकेशन क्यों जरूरी है वो भी हम देखेंगे. Just wait for a second. I think slight transition is not going. यहाँ तो कंट्रा टिकट करा कर उसके पास जाएगा क्या? कंट्रा टिकट तो ओरिजिनल चाहिए. अपने ना बोले काउंटर से करवा लो पहले, इन्हीं का ना दे भी अपने. I think slides are visible now, right? My slides are visible. Yes, sir. Yes, sir. So, in general, what is diversification? नॉर्मली डाइवर्सिफिकेशन क्या है, मैं एग्रीकल्चर के सेंस में नहीं बोल रहा हूँ. इन जनरल जो डाइवर्सिफिकेशन है कॉर्पोरेट सेक्टर में, एक्चुअली डाइवर्सिफिकेशन एक स्ट्रेटजी है, वन ऑफ द फोर स्ट्रेटजी. नॉर्मली कोई कंपनी एक्सपेंड होना चाहता है, ग्रो होना चाहता है, तो चार बेसिक स्ट्रेटजी अपनाता है. उसमें से पहला होता है मार्केट पेनिट्रेशन, मीन्स एग्जिस्टिंग मार्केट में
अपने प्रोडक्ट को एक प्लेस देना. फॉर एग्जाम्पल एक मल्टीनेशनल कंपनी है, अमेरिका बेस्ड कंपनी है, वो चाहता है अपना प्रोडक्ट लॉन्च करें इंडिया में एक मार्केट, लाइक डिफरेंट ऑटोमोबाइल्स कंपनी आप देख रहे हैं किया वगैरह अभी इंडिया में आ रहे हैं. तो एक स्ट्रेटेजी है, इंडिया एक ऑटोमोबाइल सेक्टर एक कंज्यूमर है यहाँ पे, तो उस मार्केट को पेनिट्रेट अपना प्रोडक्ट से, वो एक स्ट्रेटेजी होती है. दूसरा स्ट्रक्चर है मार्केट डेवलप करना. कोई उस प्रोडक्ट का कोई मार्केट नहीं है. फॉर एग्जाम्पल आप देख रहे होंगे बहुत सारे प्रोडक्ट नए आए जो पहले नहीं थे, प्रोडक्ट डेवलप किया गया और नया मार्केटिंग किया गया उसको. तो एक है मार्केट डेवलपमेंट, दूसरा प्रोडक्ट डेवलपमेंट. जब आप नया प्रोडक्ट बनाएंगे डेफिनेटली उसका एक मार्केट बनेगा. और चौथा होता है डाइवर्सिफिकेशन, बिकॉज कस्टमर्स को क्या होता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल एक प्रोडक्ट आ गया मोबाइल आ गया, चार कंपनी का मोबाइल है, आप एक मोबाइल की एक कंपनी क्या करते हैं प्रोडक्ट को थोड़ा डाइवर्सिफाई करते हैं, एक नया फीचर लेके आता है उसमें, उससे क्या होता है उसके एक मार्केट में एक निच क्रिएट होता है. इसको एक तरह से एक टर्म है इसके लिए, इसको बोलते हैं डिफरेंशियल मोनोपोली. फॉर एग्जाम्पल अभी आप देख रहे होंगे एक मार्केट है, मार्केट में सभी मोबाइल है, सैमसंग का मोबाइल है, एप्पल का मोबाइल है, फिर एप्पल के मोबाइल को सेम फीचर्स का मोबाइल देखेंगे अगर सैमसंग और एप्पल में, तो एप्पल का एक अलग रेट है, डिस्पाइट सेम फीचर उसका प्राइस काफी ज्यादा रहता है. वो इसलिए होता है कि दे क्रिएटेड डिफरेंशियल मोनोपोली, डिस्पाइट उनका प्रोडक्ट सिमिलर है स्टिल उनका एक मोनोपोली है मार्केट में. वो एक माइन्यूट फीचर चेंजेस करके एक डिफरेंशियल मोनोपोली क्रिएट कर सकते हैं, तो वो भी एक स्ट्रेटेजी होता है. डाइवर्सिफिकेशन मोस्टली इस टाइप का चीज में अपना एक मोनोपोली. नॉर्मली क्या होता है कॉम्पिटिटिव मार्केट में जिसमें बहुत सारे कंपनी के सिमिलर टाइप के प्रोडक्ट है, मोनोपोली क्रिएट करना बहुत मुश्किल होता है. और नॉर्मली इस केसेस में प्राइस विल बी अ डिटरमाइनिंग फैक्टर, जिनका प्राइस कम है लोग उनके प्रोडक्ट की तरफ जाएंगे. बट एप्पल के मोबाइल के साथ ऐसा कंडीशन नहीं है, उनका प्राइस हाई है फिर भी पीपल उनकी तरफ जाते हैं. तो इस टाइप का डिफरेंशियल मोनोपोली क्रिएट करने के लिए लॉन्ग टर्म गोल में कोई बिजनेस ये चार स्ट्रेटेजी अपनाते हैं, उसमें से डाइवर्सिफिकेशन एक इम्पोर्टेंट स्ट्रेटेजी है. So next will be dimensions of diversification. जो हम मैरिकल्चर में है क्या क्या चीज में डाइवर्सिफिकेशन कर सकते हैं. इन जनरल हम सोचते हैं डाइवर्सिफिकेशन मतलब, एम आई ऑडिबल सर? हेलो, यस सर. ओके ओके, मैं समटाइम्स. सो डाइवर्सिफिकेशन एक्चुअली आई वेंट ऑन म्यूट. डाइवर्सिफिकेशन का बहुत सारा डाइमेंशन होता है. नॉर्मली हम जब सोचते हैं कि एक स्पीसीज डाइवर्सिफिकेशन करना है या एक डाइवर्सिफिकेशन करना है तो एक नया स्पीसीज लेके आएंगे, बट इट्स नॉट अबाउट स्पीसीज ओनली, देयर आर डिफरेंट डाइमेंशंस ऑफ डाइवर्सिफिकेशन. जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट ऑब्वियस और जो मोस्टली हम समझते हैं वो है कि एक नया स्पीसीज को लेके आना है. पहले हम चार स्पीसीज कल्चर करते थे, एक नया स्पीसीज लेके आना है वो एक इंपॉर्टेंट डायमेंशन है. एडिशन ऑफ मोर नंबर ऑफ स्पीसीज अंडर कैप्टिव रियरिंग, दैट इज वन ऑफ द डायमेंशन. अपार्ट फ्रॉम दैट डेवलपमेंट ऑफ स्ट्रेन्स, नया स्ट्रेन्स को लेके आना, ये भी एक डायमेंशन है. हम हर डायमेंशन को सब्सिक्वेंटली डिस्कस करेंगे. उसके बाद बोलते हैं स्पेशियल डाइवर्सिफिकेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. नए एरिया को कैप्टिव रियरिंग के अंदर लेके आना, जैसे मैंने पहले ही बताया था इंडिया का जो कोस्ट लाइन है बहुत ह्यूज है, 8000 से ज्यादा किलोमीटर लंबा कोस्ट लाइन है. उसके अलावा डिफरेंट टाइप्स ऑफ वाटर बॉडीज है, बेस है, एस्टुअरीज है, इवन इनलैंड वाटर में काफी सलीन वाटर है, इनलैंड सलीन वाटर स्पेशली नॉर्थ वेस्ट जो रीजन है इंडिया का वहां पर काफी है, उनको यूटिलाइज किया जा सकता है. फिर मोस्ट ऑफ द कल्चर जो है पूरे साल भर नहीं चलता, तो पूरे साल भर को यूटिलाइज करना, मोस्ट ऑफ द ईयर को कल्चर प्रैक्टिस के अंदर लेके आना, ये भी एक डाइवर्सिफिकेशन का डायमेंशन है. और कल्चर सिस्टम, अभी हम देखते हैं श्रिम्प पॉन्ड्स है, केज कल्चर है, ये दो तीन ही है, लेकिन इसके अलावा डिफरेंट कल्चर्स को भी डेवलप कर रहे हैं. बिकॉज जब आप नए स्पीसीज को लेके आएंगे, नए स्ट्रेन्स को लेके आएंगे, तो उनका जो इन्वायरमेंटल डिमांड्स है वो भी डिफरेंट होगा. स्पीसीज का इन्वायरमेंटल डिमांड अलग है, देन लीगल इन्वायरमेंटल डिमांड्स अलग है, बहुत सारा पॉलिसीज है लाइक बायोसेफ्टी एंड ऑल दिस थिंग्स. तो इसको कंसिडर करके हमको सिस्टम को भी काफी डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा. और सिस्टम का डाइवर्सिफिकेशन जो है, नॉर्मली हम कोई भी डाइवर्सिटी इंडेक्स को देखते हैं तो एक होता है स्पीसीज रिचनेस और दूसरा होता है उसका इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन. सो इवेंट डिस्ट्रीब्यूशन जो होना है वो भी है, ये हम आगे डिस्कस करेंगे कैसे, ये इम्पोर्टेंट है. सो
नंबर ऑफ स्पीसीज. सो इंडिया में अगर आप देखेंगे तो काफी स्पीसीज कल्चर हम कर रहे हैं. इट्स नॉट अबाउट नंबर ऑफ स्पीसीज. फॉर एग्जाम्पल जो स्पेशली मेरिन वाटर में हम लेंगे तो सीबास है, ओबिया है, इवन ग्रुपर्स है. उसके अलावा हमारे पास मुगल सेफेलस है, मलेट्स है, एट्रोप्लस है. डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में थोड़ा बहुत लेवल पे हम बहुत सारे स्पीसीज कल्चर कर रहे हैं. मोस्टली एक डजन से ज्यादा स्पीसीज कल्चर हो रहा है. बट प्रॉब्लम ये है कि जो डोमिनेंस है वो एक सिंगल स्पीसीज का है, पिनियस बनामी और लेटोपिनियस बनामी. इसमें एक डाउट है इसका साइंटिफिक नेम पर, वेदर इट शुड बी कॉल्ड पिनियस बनामी और लेटोपिनियस बनामी. बट ये इस टॉपिक का डिस्कशन नहीं है, इसलिए इस पर ज्यादा डिस्कशन नहीं करूंगा. व्हाई आई हैव रिटन पिनियस बनामी. बट जो कल्चर सिस्टम है इसमें ह्यूज डोमिनेंस है इस स्पीसीज का. नाउ व्हाई वी नीड मोर नंबर ऑफ स्पीसीज इज बिकॉज ऑफ टू थ्री फैक्टर्स. फर्स्ट हम पहले देख चुके हैं जो हमारा कोस्टल फार्मिंग था, इवन इंट्रोडक्शन ऑफ वनामी से पहले पिनियस मोनोडॉन का था. व्हाट हैपेंड इन 1990s दैट पिनियस मोनोडॉन गेट सीवियरली इफेक्टेड बाय WSSV और कंप्लीटली वाइप आउट हो गए. इसका एक इसका बहुत इंपैक्ट पड़ा नॉट ओनली कल्चर सिस्टम पे, बहुत सारे प्रोसेसिंग प्लांट्स जो है उस दौरान बंद हो गए. दे वेयर ओनली डीलिंग विद either frozen shrimps monodon or the value added products of monodon, and they don't have any other commodity to process and export. So is tarah ka catastrophic thing ho sakta hai jab hamara sector jo hai ek hi species pe dependent ho. So to get over this, iske upar jane ke liye, isse ubarne ke liye humko more species ko lana hoga stability dene ke liye. Uske alawa aap dekhenge ki har पूरा जो 8000 किलोमीटर का हमारा कोस्टलाइन है वो सभी सूटेबल नहीं होगा वनामी के लिए. आप देख रहे होंगे वनामी इज मोस्टली कल्चर्ड इन ईस्ट कोस्ट बिकॉज़ पीपल आर ऑफ ओपिनियन दैट जो वेस्ट कोस्ट है उतना फेवरेबल नहीं है ईस्ट कोस्ट के अलावा. उसके अदर रीजंस भी हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी और सीड सप्लाई और अदर थिंग्स. सो तो अलग अलग इन्वायरमेंटल कंडीशंस को यूज करने के लिए डिफरेंट स्पीसीज का लाना बहुत जरूरी है. और एक बहुत सारा चीज है डिजीज आउटब्रेक. ऐसा क्या होता है कि मोस्ट ऑफ द डिजीज जो है वो मोस्ट स्पेसिफिक होता है, स्पेशली वायरल डिजीज जो श्रिंप इंडस्ट्री में मेजर है. सो अगर हम स्पीसीज चेंज करते रहेंगे तो जो वायरल बिल्डअप जो है वो भी स्टॉप हो सकता है. वो भी आगे हम डिस्कस करेंगे कैसे इंटरक्रॉपिंग जो है डिजीज कंट्रोल के लिए श्रिंप कोस्टल पॉन्ड्स में फायदेमंद हो सकता है. सो स्पीसीज लेके आना है. और इंडिया में बहुत सारा पॉसिबल स्पीसीज है. मैंने एक लिस्ट आउट किया है बहुत सारे स्पीसीज अक्रॉस डिफरेंट फाइलम लाइक सिल्ला सेराटा, ट्रैंक्यूबारिका, ये सब क्रस्टेशियंस है, क्रैब्स है, पोर्चिनस पेलाजिकस, पोर्चिनस सेंगुलेटस. मैंने थोड़ा बहुत डिटेल्स इसके बारे में दिया है, स्टॉकिंग साइज क्या है, कॉमन नेम क्या है, व्हाट विल बी द कल्चर ड्यूरेशन. यू कैन गो थ्रू इट, दैट इज जस्ट फॉर योर रेफरेंस. इवन फेनोलोपिनियस इंडस इंडिकस ट्रैकोनिक सिल्वर पॉम्पेनो बोलते हैं. CMFRNS का टेक्नोलॉजी डेवलप किया है, ओपन सी केज फार्मिंग में काफी डिमांड फिश है फिलहाल. वेदर वी आर नॉट एबल टू मीट द सीड रिक्वायरमेंट बट स्टिल ये एक बहुत ही यूरी हेलाइन यूरी थर्मल स्पीसीज है. वाइडर क्लाइमेटिक रेजिम को टॉलरेट कर सकता है इसको. आप ओपन सी केजेस में कल्चर कर सकते हैं, श्रिंप के साथ कल्चर कर सकते हैं, कोस्टल पॉन्ड में कल्चर कर सकते हैं. बहुत फास्ट ग्रोथ है, शॉर्टर कल्चर ड्यूरेशन है और काफी अच्छा रेट भी है. और इसका जो मीट है इवन फिलेटिंग के लिए काफी अच्छा है. तो पॉसिबली अगर इसका लार्ज स्केल कल्चर होता है वैल्यू एडेड प्रोडक्ट डेवलप करना भी काफी इजी है. इसके अलावा इंडियन पॉम्पेनो, अभी मैं बताया सिल्वर पॉम्पेनो, इंडियन पॉम्पेनो का ग्रोथ रेट इवन सिल्वर पॉम्पेनो से भी अच्छा है. सी बास ऑलरेडी काफी कल्चर में है कोस्टल पॉन्ड में, कोबिया, इवन ग्रुपर्स. ग्रुपर्स का एक्चुअली काफी डिमांड है. इवन ग्रुपर्स का जो लाइफ लाइफ ट्रेड जो है उसमें भी काफी पोटेंशियल है, स्पेशली अगर आपका साउथ एशिया एंड साउथ ईस्ट एशिया, कोरिया, जापान, हांगकांग, इसमें काफी अच्छा डिमांड है लाइव ग्रुपर का. और आप देखेंगे थाईलैंड, ताइवान वगैरह कंट्री में ग्रुपर वन ऑफ द इम्पोर्टेंट मैरीन फिश है जो कल्चर होता है केज फार्म्स में, ओपन सी केजेस में. सो ये काफी इम्पोर्टेंट है. उसके अलावा मलेट्स एंड मिल्क फिश ये काफी दिनों से पेन वगैरह में कल्चर हो रहे हैं बट इनके आपके स्केलिंग की जरूरत है. पर्ल स्पॉट दो इस फिश का बहुत लोकलाइज्ड डिमांड है बट काफी अच्छा रेट यू कैन गेट स्पेशली इन केरला एंड दिस स्टेट. सो लोकलाइज्ड डिमांड है बट देन इट इज क्वाइट सूटेबल फॉर ग्रोइंग इन बैक वाटर्स जो कि केरला में काफी
उसके अलावा लॉबस्टर, लॉबस्टर भी यू मे बी नोइंग वन ऑफ द प्राइस सी फूड कमोडिटी है. अगेन इसका लाइव ट्रेड कर सकते हैं. लाइव ट्रेड से बेनिफिट क्या है कि अगर आप एक लॉबस्टर जो डेड लॉबस्टर है जो आप वाइल्ड से हार्वेस्ट करते हैं उससे लगभग 5 से 7 गुना ज्यादा रेट मिलता है अगर आप लाइव लॉबस्टर ट्रेड करते हैं या लाइव इसको बेचते हैं. सो कल्चर से लाइव बेचना काफी आसान है. दो इसमें चीजें हैं क्योंकि यू हार्वेस्ट इट लाइव और दूसरा चीज है ऑलरेडी दोज ऑर्गेनिज्म्स आर अडैप्टेड टू लिव इन कन्फाइनमेंट. सो जो उनको जब हम ट्रांसपोर्ट करते हैं तो स्ट्रेस भी कम होता है एंड सर्वाइवल भी. राजन, यस सर. राजन, आई हैव वन स्मॉल क्वेश्चन. हां सर. ये जो इसके बारे में तुम बात कर रहे थे, फॉर्चुनस पेलाजिकस और ये पानुलिडस पॉलीफेगस, इसका कल्चर सबसे ज्यादा कहाँ पे हो रहा है? जैसे पानुलिडस पॉलीफेगस लॉबस्टर वगैरह सबका जो सर, पानुलिडस पॉलीफेगस एक्चुअली क्या है, ये सभी चीजों में क्या है सर, हमको सीड जो है अभी वाइल्ड से अवेलेबल है. करेंटली वी डोंट हैव हैचरी यट सीड. तो उनका जैसे नेचुरल अवेलेबिलिटी कहाँ है, जैसे मैं बताऊंगा पानुलिडस पॉलीफेगस का कल्चर फिलहाल अभी गुजरात में हो रहा है, महाराष्ट्र में भी हो रहा है क्योंकि गुजरात महाराष्ट्र बेल्ट में इसका सीड्स अवेलेबल है. इवन हम वेरावल में जहाँ मैं हूँ वहाँ हम कर रहे हैं ट्राइबल सब प्लांट के अंदर मोस्टली हम इसको करते हैं. तो 80-100 ग्राम का जो है वाइल्ड से हमको मिलता है और उसको लगभग 200-250 ग्राम का हम रेयर करते हैं. एक्चुअली हालांकि मैं इसको जब थ्रू आउट कोर्स में गया मैं देखा हूँ कि इनके ब्रीडिंग जो है वो काफी स्टैंडर्डाइज हो चुके हैं, लेकिन हम लोग फेल कहाँ हो जा पा रहे हैं या फिर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन हाई है, आई डोंट नो. नो एक्चुअली सर देखिए, दो एक फैक्टर है. एक रिसर्च फैसिलिटी में कोई चीज अच्छा परफॉर्म करना एक अलग बात है एंड कमर्शियल लेवल में परफॉर्म करना है अच्छा बात है. बिकॉज सी ए काइंड ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर एंड एक्सपर्टाइज हम जो देंगे. सी एक हैचरी एक सीएमएफआरआई में है, 4 साइंटिस्ट वर्क कर रहा है, टेक्निकल्स वर्क कर रहा है with n number of daily monitoring. So, उसमें आपको survival अच्छा मिलेगा. But एक entrepreneur को आप देंगे, either he may not, उनके पास इतना expert लोग होगा नहीं. Because they want in standardized things which have lesser risk. So, जो lobster का है, 11 month का उनका larval cycle है. तो मुझे नहीं लग रहा है in coming years also. मतलब मुझे लगता है कि चूंकि entrepreneur they are mostly profit oriented. So why they are just dependent on the collection of wild seed instead of production, isn't it? इसमें अभी क्या है कि सर टेक्नोलॉजी उतना रिफाइंड नहीं है जितना हम सोच रहे हैं. सी वंस एक पेपर में टेक्नोलॉजी होना और फील्ड में होना मतलब इट डिड नॉट बी टू मच कॉम्प्लिकेटेड. और इंडिया में क्या है सर, जो इसमें एक पॉलिसी इश्यूज भी है. इंडिया में क्या है, गवर्नमेंट जो ये सब चीज प्रमोट कर रहा है, ओपन सी केज फार्मिंग हो रही है, इसमें जो उनका टारगेट एंटरप्रेन्योर है वो है आइदर फार्मर ऑलरेडी यंग एंटरप्रेन्योर और मिड एज ग्रुप के लोग होना या फिशरमैन को डाइवर्ट करना है इसके तरफ. तो मोस्टली उनका स्केल ऑफ ऑपरेशन जो आइदर स्मॉल है या मीडियम है. बट इस टाइप का कल्चर मेरा पर्सनल ओपिनियन ऐसा है कि लार्ज इन्वेस्टमेंट इज रिक्वायर्ड और गवर्नमेंट फिलहाल इज द बिग हाउसेज जैसे रिलायंस वगैरह को इसमें नहीं. इसमें तो बहुत सारा इश्यूज है बिकॉज अभी जैसे ओपन सी केज फार्मिंग है तो जब आप सी के दरिया के पास अगर आप केज लगाएंगे तो बहुत सारा फिशरमैन का लाइवलीहुड उसमें थोड़ा इफेक्टेड होगा. तो अगर उनको इसमें लेके आएंगे तो ये पॉलिसी है फिलहाल. जो सी में भी बहुत सारा ओवर फिशिंग हो रहा है तो कुछ फिशरमैन अगर वहां से शिफ्ट होके कल्चर की तरफ आ जाएंगे तो सी पर भी प्रेशर कम होगा. ऐसे केस में गवर्नमेंट का भी इम्पेटस जो भी सब्सिडी है NFDB का स्कीम है वो उनके लिए है. तो इस केस में क्या होता है, लेकिन इस टाइप का जो हाई टेक्नो चीज है उसमें मुझे लगता है स्पेशली सीड प्रोडक्शन में लॉट ऑफ जाइंट्स को बोलते हैं बिजनेस जाइंट बिकॉज रिस्क है और जिनके पास रिस्क बियरिंग कोलैटरल ज्यादा होगा वो इसमें इन्वेस्ट करेंगे बिकॉज यू आर नॉट एक्सपेक्टिंग कि फर्स्ट बार में आपको मिलेगा अच्छा. यू मे गो 2-3 फ्लॉप थिंग्स ऑल्सो. अभी हम TSP में कर रहे हैं वो अच्छा हो रहा है. इसका रीजन ये है कि TSP में इंटायर इन्वेस्टमेंट इज फ्रॉम गवर्नमेंट. सामने वाला को रिस्क नहीं है, दे हैव ओनली टू प्रोवाइड देयर लेबर. जो ट्राइबल सब टीएसपी ट्राइबल सब प्लान इजंट इट. हां ट्राइबल सब प्लान में हम पॉलीफेगस का कल्चर कर रहे हैं, अच्छा रीजंस भी है. थिंग इज दैट सामने वाला को कोई रिस्क नहीं है. जो बेनिफिशियरी उनका तो इन्वेस्टमेंट नहीं, इंटायर इन्वेस्टमेंट एंड इंटायर टेक्निकल थिंग्स इज कमिंग फ्रॉम एन इंस्टीट्यूट. फ्लॉप हुआ तो उनका रिस्क है, दे विल ओनली लूज देयर लेबर. और उसमें क्या है सर, डेली एक बार सुबह जाके फीडिंग करना है और वीकली एक बार वो नेट वगैरह क्लीनिंग करना है तो आपका जो रेगुलर काम है वो इफेक्ट नहीं हो रहा है. तो दैट वे इट इज कमिंग गुड. बट वेदर पीपल इज स्टिल इंटरेस्टेड इन. और दूसरा एक रीजन क्या है कि जो लॉबस्टर का सीड है ये भी
एनुअल नहीं है, किसी साल अच्छा मिलता है किसी साल नहीं मिलता है. तो ये बेनिफिशियल तो है, इसका फार्मिंग नो डाउट बेनिफिशियल है, इसका सीड सप्लाई एक इश्यू है. हम कितना एक्सटेंड तक, अभी जैसे हम 10-15 केज लगा रहे हैं, वी कैन गेट इट फ्रॉम वाइल्ड, बट अगर 100 केज लगा देंगे तो वेदर वाइल्ड सीड्स आर इनफ टू कैटर द नीड ऑफ दिस 100 केजेस, दैट नीड टू बी सीन. सो आगे जो बॉटलनेक्स और हर्डल है, वो आगे एक स्लाइड है जिसमें क्या इश्यूज है, ये पिकअप नहीं कर रहा है डिस्पाइट सच ए वास्ट अपॉर्चुनिटी, वो हम आगे डिस्कस करेंगे कि इतना अपॉर्चुनिटी है और इतना जो ग्रीन्स दिख रहा है उसमें कुछ इश्यूज तो है, दैट्स व्हाई इट इज नॉट पिकिंग अप. तो सबसीक्वेंट स्लाइड में हम डिस्कस करेंगे, बट दीज आर पोटेंशियल. सो थैंक यू, कैरी ऑन. इवन देखिए सी फूड में क्या है कि इंडिया एक ट्रॉपिकल कंट्री है और एन नंबर ऑफ स्पीसीज है यहाँ पर जो कि नॉर्मली फास्ट ग्रो कर सकते हैं, यूरी हेलाइन, यूरी थर्मल, जो भी हम कैरेक्टरिस्टिक्स बोलते हैं, जो सूटेबल स्पीसीज का जो जो क्राइटेरिया होना चाहिए, बहुत सारे स्पीसीज हैं जो क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं. तो हमारे पास बहुत सारा अपॉर्चुनिटी है स्पीसीज डाइवर्सिफिकेशन का. इवन करेंटली वी हैव सक्सेसफुली ब्रेड लुटजानस अर्जेंटिमैकुलेटस, इसके अलावा भी हम लेथरिनस लेंटजान, ये ऑल जो है जो हमारा लुटजानिट्स है, लेथरिनिट्स है, सरानिट्स है, हाई वैल्यूड सी फूड है बिकॉज ऑफ द हाई क्वालिटी मीट. वाइट मीट है, प्लेटिंग के लिए अच्छा है. जो आप देख रहे होंगे हमारा एक कमोडिटी है जो फिशो फिले, मैकडोनल्ड्स का आई थिंक फिशो फिले, उसमें ग्रुपर मीट यूज होता है, ग्लोबली वो कमोडिटी है. तो इवन जैसे पैनिलोरस होमरस, ये मोस्टली साउदर्न स्टेट्स में मिलेगा आपको, ये मोस्टली रॉकी सेडिमेंट फॉलो करता है, तो केरला तमिलनाडु वगैरह में पैनिलोरस होमरस ऑर्नेटस वो ज्यादा मिलता है वाइल्ड में. वेयर एज जो मडी सैंडी है जो हमारा नॉर्थ वेस्ट कोस्ट है या नॉर्थ ईस्ट कोस्ट है, वहाँ पे हमको सब एक्चुअली क्या है कि लॉबस्टर मोस्टली पकड़ते हैं बॉटम से गिलनेट में, और जब वो आता है तभी वो लाइव ही रहता है मोस्टली, जब हम हॉल उठाते हैं वो लाइव रहता है, और जो 80-100 ग्राम है उसका रेट हार्डली 100-200 रुपीस केजी है. तो उसको ऐसे सेल करना इट्स नॉट बेनिफिशियल. और फार्मर्स जो है, फिशरमैन जो है, दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन लीविंग बैक टू द सी. ऐसे भी वो उसको पकड़ेगा, लो रेट पे बेचेगा, इससे अच्छा है उसको फैटनिंग करके हम बेचें. दो चीज हो सकती है, वेदर दे आर विलिंग टू रिलीज इट, बट नो फिशरमैन इज विलिंग टू रिलीज इट. हम जितना भी मेरा एक क्वेश्चन था कि यदि यदि फैटनिंग के लिए इन लोगों को मतलब फीड जो है वो ऑलरेडी दे आर स्टैंडर्डाइज्ड. एक्चुअली सर क्या होता है कि जो भी जैसे गुजरात एक स्टेट है जहाँ पर बहुत ह्यूज अमाउंट ऑफ फिश लैंडेड है, ऑलमोस्ट अराउंड टुडे अभी इस साल बात करेंगे तो 7.4 लाख टन ऑफ फिश हार्वेस्ट है गुजरात में. तो लॉट ऑफ जो बाइकैच बोलते हैं जो आता है जिसको मार्केट में 5-6 रुपीज से ज्यादा रेट नहीं है, दे आर मोस्टली गेन फॉर ड्राइंग एंड पाउडरिंग. सो डायरेक्ट उसको फीड कर सकते हैं बिकॉज जो उनका पेलेटेड फीड है उनसे ना दो रिकमेंडेड, टेक्निकली रिकमेंडेड तो फ्लोटिंग फीड है बिकॉज ऑफ डिजीज ऑल्सो, बिकॉज जो ट्रैश फिश वगैरह खाने से डिजीज आउटब्रेक का भी चांसेस ज्यादा है. बट अगर अभी आप कॉस्ट बेनिफिट रेशियो देखेंगे तो दे आर वर्किंग वेल. द प्रॉब्लम इज दैट टुडे 10 केज को फीड करने के लिए हमको मिल रहा है, tomorrow 1000 cage hoga, whether this trash available fish will be in plenty or not, that is yet to be seen. So whatever is currently going on is with the trash fish only. Most of the, not only shrimp farming, most of the even fish farming like cobia wagera jo hai aur pompano, most of the thing is going with the trash fish. Jo trash accept kar sakta hai wo milta hai, kyunki freshly if you go to the landing center, no storage, nothing is required. Today you want to feed, go to the fish market, purchase something, chop it and feed it. So your storage cost is, because if you are bringing feed, you have to pay in advance, you have to store it, and all these things are required. But with trash, nothing is required. Morning, aap jaiye 5 baje 6 baje to market khul jata hai, landing hota hai, wahan se 10 kg lijiye. And if you, even if you have, see, agar ek fisherman ko hum ek farmer mein convert karte hain, they will get it free also. So for them, that cost is very minimal. So in current context, it is going like that only. Not only this panilorus, jo bhi cage farming sea cage mein hai, chahe hum cobia kar rahe hain ya sea bass kar rahe hain, everything is fed with trash fish. Okay, thank you. So these are just for the students to get a glimpse of what all these species are. So mud crabs ek bahut hi highly potential species hai jo ki India mein abhi utna explored nahi hua hai. Maharashtra mein some efforts are being made, especially jo mangrove foundation wahan constitute kiya hai, ministry of environment and forest ke andar, department of forest ke andar, aur wo kafi initiative le raha hai mud crab farming jisko hum silviculture bolte hain, mangrove ke andar hi farming ka unka natural habitat hai, usme farming ka kafi initiatives liya ja raha hai.
अपार्ट फ्रॉम दैट ऑल दीज स्पीशीज जिसमें अभी मेजर जो अगर आप क्वांटिटी में देखेंगे तो सीबास जो फार्मिंग है स्पेशली इन आंध्रा वेस्ट बंगाल उड़ीसा इस बेल्ट में जो है कोस्टल पेंस में और जो प्रोटेक्टेड मैरीन वाटर्स है प्रोटेक्टेड इन द सेंस जहाँ पर ज्यादा वेव एक्शन वगैरह नहीं है वहाँ पे हम रेक्टेंगुलर केजेस इरेक्ट कर सकते हैं. तो जो सर्कुलर केजेस है ओपन सी केजेस वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स है वो अभी उसमें थोड़ा इश्यूज है वी डिस्कस इट लेटर. सो दो दीज स्पीसीज आर मोर सुटेड टू ओपन सी फार्मिंग बट फिलहाल हम मोस्टली कोस्टल पॉन्ड्स में कर रहे हैं ईस्ट कोस्ट में इवन पॉन्ड्स वी आर रियरिंग सीबास एंड ऑल इन पेंस. तो दीज आर सम ऑफ दीज स्पीसीज जो हम अभी थोड़ा या बहुत लेकिन कल्चर में दे एग्जिस्ट दीज आर द स्पीसीज दो लोकलाइज दे आर स्टिल इन कल्चर. सो पोटेंशियल बॉटलनेक्स क्या है स्पीसीज डाइवर्सिफिकेशन में इश्यूज क्या है. पहला है लैक ऑफ अवेयरनेस और कॉन्फिडेंस रिगार्डिंग फार्मिंग सिस्टम टू रियर दिस प्रपोज्ड मैरीन फिशेस. मोस्ट ऑफ दी जो मैरीन फिशेस डेवलप हो रहा है आइदर पोम्पैनो है सीबास तो कोस्टल के लिए भी ठीक है लेकिन जो पोम्पैनो है ग्रुपर्स है कोबिया है ये ओपन सी के बिकॉज दे आर प्योरली मैरीन स्पीसीज दे आर नॉट एस्टुराइन स्पीसीज एंड दे नीड salinity of around at least 20 above throughout their culture operations. Though they are urealine, they can tolerate, but to realize the optimum growth, हमको सिर्फ मछली को जिंदा नहीं रखना है उसे maximum growth देना है तो उनको optimum condition provide करना पड़ेगा. इस context में हम देखेंगे तो they are more suitable to open sea cage. और open sea cage का फायदा क्या है कि water movements काफी होता है so water quality maintenance बिल्कुल we did not have to waste anything for any effort and any money on वाटर क्वालिटी मेंटेनेंस जो नेचुरल फ्लो ऑफ द वाटर है उससे वो मेंटेन होगा. तो प्रॉब्लम ये है कि जो इंडिया में ये टेक्नोलॉजी इंडिजिनस नहीं है सो इंडियन जो फार्मर्स है दे आर नॉट अवेयर अबाउट द ओपन सी केजेस. तो फर्स्ट ज्यादा लोगों को उनके बारे में पता नहीं और जिनको पता है उनको उनके बारे में कॉन्फिडेंस नहीं है. वाई कॉन्फिडेंस नहीं है इसके पीछे एक स्ट्रेटेजिक मिस्टेक बोलिएगा या लैकुना बोलेंगे. जो भी ट्रेनिंग प्रोग्राम्स और कैपेसिटी बिल्डिंग प्रोग्राम्स होता है वो 10 दिन और 15 दिन का होता है. 10 दिन और 15 दिन में क्या होता है जब आप ट्रेनिंग करते हैं बहुत समराइज्ड वे में दिखाता है. एक कॉमन सेइंग है सीइंग इज बिलीविंग. सो कोई भी ट्रेनिंग प्रोग्राम आपको सीड प्रोक्योरमेंट से लेके हार्वेस्ट तक एट ए टाइम नहीं दिखाता है और इसका वजह से बिकॉज पहले बताइए जो ओपन सी केजेस है ये जो आप रिजर्वायर का केजेस देखेंगे कुछ प्रॉब्लम नहीं है एक रेक्टेंगुलर फ्रेम लगा दीजिए और हो गया. इट विल नॉट गेट डैमेज एंड डिस्ट्रॉयड बट सी में ऐसा नहीं लॉट ऑफ वेव एक्शंस है. तो हाइड्रोडायनेमिकली ये जो सिस्टम है बहुत कॉम्प्लेक्स है. मतलब अगर थोड़ा भी डिजाइनिंग में या थोड़ा भी मूरिंग इसका एक प्रोसेस है जिसको फिक्स करते हैं उसको मूरिंग बोलते हैं. इट्स लाइक पुटिंग एन एंकर जैसे सी जो शिप जो सी में रहता है उसको एक एंकर लगा के सेट करते हैं ऐसा एंकर रहता है और जो टू एंड फ्रो मूवमेंट जो केज है हमेशा टू एंड फ्रो मूव करता रहता है इसका वजह से चेन वगैरह पे स्ट्रेस आता रहता है. तो इसमें जो फोर्सेस को बहुत क्रिटिकली बैलेंस किया गया डिजाइन इंजीनियरिंग स्किल से और दैट्स व्हाई नॉट अगर आप एक फिशरमैन को बोलेंगे नेट डिजाइन देख के खुद से बना लीजिए और कर लीजिए इट इज नॉट पॉसिबल. दैट्स व्हाई जो भी है टेंडर फ्लोट किया जाता है जो स्पेशलाइज्ड कंपनी है जो बनाने में वो बना के देती है. इट इज वेरी हाईली